शेरा एक जादुई जंगल में रहता था। एक दिन उसने तय किया कि वो कुछ नया खोजेगा। चलते चलते वो एक चमचमाती नदी तक पहुंचा, लेकिन परेशानी ये थी, पार कैसे जाए। तभी उसकी नजर पेड़ से लटकती मोटी टहनियों पर पड़ी। यही है मेरा पुल, शेरा बोला और झूलते हुए नदी पार कर गया। वहां उसकी मुलाकात हुई एक शरारती बंदर मंकू से। दोनों मिलकर जंगल की गहराई में गए और एक रहस्यमयी पुराने पेड़ के पास पहुंचे। पेड़ के नीचे उन्हें मिला एक खजाना, सोने के सिक्के और गहनों से भरा हुआ। शेरा बोला, इसे सबके साथ बांटना चाहिए। और फिर जंगल में हुई एक बड़ी पार्टी। उस दिन शेरा ने सिर्फ खजाना नहीं, एक सच्चा दोस्त भी पाया।